एक छोटे से गांव में एक गरीब बच्चा रहता था। बारिश के मौसम में वो बस खिड़की से बाहर देखता रहता, क्योंकि उसके पास खेलने के लिए कोई खिलौने नहीं थे। एक दिन आसमान से गिरा एक छोटा कागज़ का नाव उसके पैरों के पास आकर रुका। उसने मुस्कुराकर उसे उठाया और पानी में छोड़ दिया। उस दिन से हर बारिश उसका सबसे प्यारा खेल बन गई, जैसे खुद बारिश ने उसे दोस्त बना लिया हो।